Okay, let's start finally with us almost at the fag end of the syllabus. I think now things are looking up. And today is JEE Mains also. So I'm finally putting all those doubts and other things to rest. Finally, the ball sets rolling. So initially, we were all skeptical ki pata nahi ho payenge, nahi ho payenge, but finally, the government has, you know, we say na, bite the bullet. Means finally, they took action and it's on now. Hopefully, if the same boldness is there, then maybe in a short time from now, I mean, even opening of schools will also slowly come up in the agenda. Let's see. Right? Well, good morning messages from Shiva. Good morning, sir. Good morning, Kartik, Pratyaksh, Kush, Rohan, Akshit. Okay. So let's get started. We were in the middle of discussion of basic atom. I mean, we were looking at firstly Bohr's theory. The fundamental basis of Bohr's theory is that MVR is equal to NH by 2 pi. So probably just like one equation. That is h nu is equal to is equal to h mu naught plus k max. Just like this one equation gave Einstein a Nobel Prize. Similarly, this one equation, that is MVR is equal to NH by 2 pi, gave Niels Bohr his Nobel Prize. So therefore, some of the equations and that too sometimes very simple ones. Some of the equations have been pretty path defining, isn't it? वो लग बात है कि ये equation कोई बहुत ज़्यादा valid भी नहीं है. In the sense, it is valid only for hydrogen like atoms. So whatever we discussed yesterday, और जितने भी हमने तमाम चीजें discuss किया था कल, जितने भी दिया था, they were all based on assumption that the atoms are hydrogen like atoms. And what do you mean by hydrogen like atom? Means there is a nucleus, there is one electron. Now you might say, क्यों अगर मान लो एक नॉर्मल एटम में तो दिक्कत क्या है? नॉर्मल एटम में तो दिक्कत क्या है? देखो नॉर्मल एटम में दिक्कत पता क्या है कि जो इलेक्ट्रॉन है ना, खास करके जो इनर शेल के इलेक्ट्रॉन्स, वो भी तो रिपेल करेंगे एक पर्टिकुलर इलेक्ट्रॉन, है या नहीं? तो देखो दैट विल आल्सो स्टार्ट प्लेइंग इट्स ओन रोल एंड दैट इज व्हाई इनर शेल इलेक्ट्रॉन्स विल स्टार्ट इन्फ्लुएंसिंग व्हाट इज हैपनिंग इन द आउटर शेल इलेक्ट्रॉन्स. तो सम काइंड ऑफ, एज यू हैव रेड ऑलरेडी इन केमिस्ट्री, आई वुड यूज द टर्म and that is shielding effect. So therefore, the inner shell electrons, in a way, partially or to some extent, shields the outer shell electron. That means whatever field should have been due to a particular nucleus at a point will be lesser than what we would get by probably kq by r square calculations, isn't it? So those are the things, I mean, and that's why things get distorted. And there are of course other distortions also. I'm just talking about some basic distortion. ठीक है ना? So therefore, what we are discussing in this particular chapter is only Bohr atom, means the atoms which follow the basic premise of Bohr's theory. ठीक है ना? चलो, so let's start the day. Prithvi also is equally curious. And has asked, क्या अगले महीने में स्कूल खुलना है क्या? देखो पहले तो हमें लग रहा था कि शायद जेई मेंस का भी गवर्नमेंट हिम्मत नहीं करेंगे. अब गवर्नमेंट ने तो हिम्मत दिखा दिया अपना, है ना? और एक दो स्टेट गवर्नमेंट्स ने तो डायरेक्टिव्स भी दे दिए कि हाँ स्कूल खोल सकते हैं विद कंडीशंस है. तो होपफुली ऐसे ही होगा शायद. ओके ध्रुव, गुड मॉर्निंग. अक्षित टुडेजा इज ऑल्सो आस्क्ड सिमिलर क्वेश्चन. अक्षित आज आस्क्ड कि आज एग्जाम्स देख के अगर अच्छा खासा केसेस आ जाए तो. एक्चुअली देखो अच्छा खासा केस वैसे ही आ रहा है, तो एग्जाम देख के कोई बहुत ज्यादा सडन एक्सप्लोजन नहीं होने वाला. सर परसों 80,000 केस आए थे एक दिन में. हाँ ठीक है, वही कह रहा हूँ, ऑलमोस्ट 80,000 का तो चल ही रहा है. तो लाइक एग्जाम में से अगर मान लो 2-3% भी अफेक्टेड हो जाए तो एग्जाम में एक दिन में कितने दे रहे? फ्यू लैक, 2 लैक्स लेट्स से. तो अगर 3% भी ले लो तो 6,000, तो वो तो पता ही नहीं चलेगा कि उसके वजह से है या ओवरऑल ही ग्रोथ हो रहा है.
आज अब तो 80,000 भी पार कर गए ऑलमोस्ट, है ना. तो देयरफॉर आई डोंट थिंक दीज नंबर्स विल बी वेरी वेरी सीरियसली लुक्ड एट. व्हाट द मेन इश्यू इज दैट एग्जाम हो रहा है एंड इट इज गेटिंग ओवर नाउ. आई थिंक फॉर वंस आई वुड सपोर्ट दैट. सो लेट्स स्टार्ट. वी वर डिस्कसिंग अबाउट बेसिक बोर एटम. लेट्स डू वन थिंग. सपोज आई से नाउ देयर इज नथिंग अगेंस्ट इमेजिनेशन. आई मीन सपोज आई से सोलार सिस्टम इज क्वांटाइज्ड. Then what would be the Earth's radius in terms of capital M, small m? Capital M is the mass of the Sun, small m is the mass of the Earth. So let's assume capital M as the mass of Sun and small m that of Earth. The question is, assuming solar system is quantized. Now obviously it is not. You can find radius and energy of Earth's shell. That's an assumption which is not valid, yet we are considering valid, and therefore, Khushi has asked that collision question. Take abhi kar. Iske baad ek kar. Ab likh diya hai to chalo. Theek hai na? The question is find the radius and the energy of Earth's shell. Mind you, the assumption is what? Solar system is quantized. Well, the assumption itself is flawed. But then if the question asks me to assume, I have to. Why is the assumption flawed? That's because, you know, what is the assumption? That the solar system is quantized. Now, where is quantum theory valid actually? For only very small particles. And here, what are the particles that we are considering? This is around 10 to the power 32 mass. I mean, in the order of 10 to the power 32. And this is in the order of 10 to the power 24. Now, you can imagine very well. Earth's mass is somewhat like 6 in 10 to the power 24. Now, how can that be considered as a particle? Isn't it? So, therefore, the thought process is flawed. But, theek hai, if the question asks, then no problem. What is the harm? जय गोयल से कि अब स्कूल खोलने का क्या फायदा, कोर्स तो खत्म हो गया. That's right. बस ये कि प्रॉपर टेस्टिंग हो जाएगा, एटलीस्ट एग्जाम वगैरह ये सब जो है ना प्रॉपर हो जाएगा. नंबर वन. नंबर टू इज दैट थोड़े 11th का रिवीजन कर लो और क्या उसका. बट यस यू आर राइट, सिलेबस तो ऑलमोस्ट ओवर ही हो गया. दैट आई वुड एग्री. अनिरुद्ध सेज कि खोलने पे भी देखना, मैक्सिमम लोग जाएंगे नहीं. चलो कुछ इंसेंटिव रख लेंगे. मे बी एवरी डे वन गेम्स पीरियड. सो दैट वुड प्रॉबली इंड्यूस और एंटाइस सम एटलीस्ट इफ नॉट मेनी. अक्षित दास के स्कूल खोलने सोशल डिस्टेंस मेंटेन भी तो करना पड़ेगा, तो गेम्स का क्या फायदा. ठीक है, मे बी वी मे नॉट प्ले फुटबॉल बट वी कैन प्ले क्रिकेट. क्रिकेट में तो सोशल डिस्टेंस मेंटेन हो जाता है एक्सेप्ट फॉर मे बी विकेट कीपर. दिव्यम स्कूल एग्जैक्टली कब खुल रहा है? See, that the idea nobody has. Kartik, social distance to hui nahi payega. Chalo, whatever. Achha, let's continue. So like as I was saying, the primary thing which is that quantization thing is that you will write, in all these equations we are going to write MVR is equal to NH by 2pi. When I say M means obviously small m, which is the Earth. Or Earth ko main third shell maan sakta hu, so like this capital M, this two shells, and this is the third shell, this small m. So let's call this is the first shell, second shell, and the third shell. Because Earth ko main third shell maan sakta hu, aur usme koi dikkat nahi hai na. What is the harm? So,
अगर मैं ऐसे मान लेता हूं तो इन दैट केस लेट्स सी व्हाट इज द रिजल्ट. ठीक है. सेकेंड इज दैट ऑफ ग्रेविटेशनल अट्रैक्शन. तो ग्रेविटेशनल अट्रैक्शन के लिए मैं लिख सकता हूँ जी कैपिटल एम स्मॉल एम बाय आर स्क्वायर. तो लाइक आई एम टेकिंग दिस एज आर, ठीक है ना, इज इक्वल टू एम वी स्क्वायर बाय आर, व्हिच इज इक्वल टू एम बाय आर इनटू वी स्क्वायर. नाउ वी स्क्वायर मींस फ्रॉम हियर आई कैन गो, है ना. सो लाइक एन स्क्वायर एच स्क्वायर बाय फोर पाई स्क्वायर एम स्क्वायर आर स्क्वायर. ठीक है. तो आई कैन कैंसिल आउट द आर स्क्वायर फ्रॉम हियर. ऑल्सो वन एम गेट्स कैंसिल बट वन एच स्टिल विल बी देयर. सो लाइक वन आर इज देयर, आई कैन टेक दिस आर टू द अदर साइड. सो आर विल बी इक्वल टू एन स्क्वायर एच स्क्वायर बाय फोर पाई स्क्वायर. ठीक है, फोर पाई स्क्वायर जी एम and 1m is still there, so it will become gmm square. I hope I'm right. The n square h square by 4 pi square gm m square. Yeah, that's right. Now see, this is not believable, though this is a little absurd. Now why you might say, why absurd? Expression to aa gaya. Look, expression aana aur realistic mein exist karna, wo dono mein antar hota hai, hai na. मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि देखो इसके इसके रेंज ऑर्डर देखा जाए क्या है ऑर्डर. सो लाइक दिस इज लिटिल एब्सर्ड बट देन क्या करें, है ना. तो इसके ऑर्डर देखो, ये 10 टू द पावर -34 तो -68, जी 10 टू द पावर -11 तो +11 कर लो, कैपिटल एम 10 टू द पावर 32 एंड दिस इज लाइक -48. सो यू आर गेटिंग 10 टू द पावर दिस एज द ऑर्डर. आप बताओ इतना छोटा रेडियस हो सकता है. आई मीन देखो जरा क्या है रेडियस, 32 48 मिल गए, 70 हो गया, 80 हो गया, 80 और 60 यानी 10 टू द पावर -160 के आसपास जा रहा है. नाउ दैट्स नॉट पॉसिबल. सो देखो द वैल्यू इज नो डाउट एब्सर्ड बट लेट्स से इफ द क्वेश्चन इज एज्यूमिंग सोलर सिस्टम इज क्वांटाइज्ड, ओके फाइन, नो प्रॉब्लम. सो वी हैव एज्यूमड इट एंड वी आर गेटिंग दिस आंसर. सो यू गॉट द रिजल्ट नाउ ऑफ अर्थ रेडियस. अर्थ रेडियस के लिए क्या करेंगे ना, एन स्क्वायर के जगह पुट कर देंगे एज 9 यानी 3 का स्क्वायर बेसिकली, है ना, 3 का स्क्वायर बिकॉज़ वी आर कंसीडरिंग द अर्थ एज द थर्ड शेल. सो दैट्स द ओनली चेंज. बाकी जो एनर्जी है, क्योंकि एक और क्वेश्चन एनर्जी का भी है, वो भी देखना अपसेट ही आएगा बट ठीक है, मानने में क्या जाता है. एनर्जी आएगा, टोटल एनर्जी विल बी इक्वल टू पोटेंशियल प्लस काइनेटिक, दैट विल बी इक्वल टू माइनस जी कैपिटल एम स्मॉल एम बाई आर प्लस आर एम वी स्क्वायर. दैट्स इक्वल टू माइनस ऑफ जी कैपिटल एम स्मॉल एम बाई आर प्लस हाफ. नाउ सी एम वी स्क्वायर बाई आर इज इक्वल टू जी एम एम बाई आर स्क्वायर. इफ आई कैंसिल आउट वन आर, आई विल गेट एम वी स्क्वायर एज जी एम एम बाई आर, है ना. तो प्लस आर GMM by R, so that's minus GMM by 2R. So we are in that here also. अब देखो R का value मालूम है already. तो इसको put कर लो as minus G capital M small m by 2 into, now this is R, N square H square by 4 pi square GMM square. So therefore, finally, total energy becomes minus of 2 pi square g square m square m cube by
ये 24 3 यानी 72 तो 64 और 72 मतलब ऑलरेडी हो गया 130 140 के आसपास. चलो इसका 22 माइनस कर लो तो फिर भी 120 के आसपास. n स्क्वायर h स्क्वायर, h स्क्वायर इज 68 मतलब माइनस 68 तो ऊपर जाएगा 68 यानी ऑलमोस्ट 10 टू द पावर मतलब यू कैन इमेजिन व्हाट द ऑर्डर इज. तो दिस विल बी ऑफ द ऑर्डर ऑफ 10 टू द पावर माइनस 22 प्लस 64 प्लस 72 प्लस 68. That's too large an amount of energy. So even this is also absurd. Even this is also in the same category of absurdness. But yes, पूछा गया तो हम कोई हम नहीं है तो बस n square के जगह हम क्या पर report करेंगे ना earth के context में n square के जगह हम put करेंगे 3 का square. That's the only change. So therefore, if the question asks me to assume, okay, no problem. We have assumed and we have got the radius. We got the radius here, our radius, and this is the energy. That's it. So that is if we assume it to be context. Absurd, huh? Again, questionable. And the next question is that previous question rather. कि सपोज कोई गोल्ड न्यूक्लियस है और कोई भी न्यूक्लियस है गोल्ड जरूरी और इससे 1 मीटर दूर वेरी फार अवे 1 मीटर दूर एक अल्फा पार्टिकल एंड दैट हैज बीन थ्रोन विद लेट्स से सम हंड्रेड मीटर पर सेकेंड. दिस ऑफ कोर्स एट रेस्ट अवे. Question is find the nearest approach. Find the nearest approach. यहाँ पे एक impact parameter दिया हुआ 1 meter. This 1 meter is called as the impact parameter. और इसका z कुछ ले लो. आई डोंट नो व्हाट क्या दिया था मुझे याद तो नहीं आ रहा. 180 ले लो. 80 ले लो कुछ भी ले लो. दिस इज द पैरामीटर्स गिवन एंड इट्स अ फिक्स्ड न्यूक्लियस. So fixed nucleus, z is 80. This is the impact parameter, 1 meter. This is an alpha particle thrown with 100 meter per second squared. अभी तो फिलहाल मैं अल्फा पार्टिकल के मास को भी स्मॉल एम ले लेता हूं. ठीक है ना. दिस नो हार्म इन दैट. दिस इज ट्रेजेक्टरी इज टू फॉलो इज लाइक दिस. दिस इज द नियरेस्ट. In this case, the first step would be what? Angular momentum conservation. So the first will be angular momentum conservation. Now, angular momentum conservation ke hisab se kya hoga? Now, obviously, phase ho jayega m into
into r. This is the impact parameter one. Is equal to m into यहाँ का velocity मुझे नहीं पता. So we need to address v. M into v into r. That's the angular momentum conservation equation. दूसरा obviously energy conservation. आया नहीं? तो energy conservation का कैसे आएगा? तो दूसरा हो गया energy conservation. तो initially very far away है ना, तो potential जो initially zero कर दो. तो zero plus kinetic energy half m into v square. Later on, यहाँ पे जो एनर्जी होगा दैट विल बी इक्वल टू 9 इंटू 10 टू द पावर 9 इंटू अल्फा पार्टिकल इज 2 ई इंटू 80 ई. दिस इज द पोटेंशियल प्लस हाफ एम बी स्क्वायर. दैट्स इट. तो m के जगह तो चलो बाद में वैल्यू पुट कर लूंगा, है ना, e के जगह भी वैल्यू पुट कर लेंगे. और एक काम करता हूँ, इसमें v को रिप्लेस कर देता हूँ या r को रिप्लेस कर देता हूँ बाय v, है ना, दैट वुड मेक सेंस. तो m कैंसिल कर देता हूँ, तो लेट्स रिप्लेस r बाय 100 बाय v, इसको l पे कर देता हूँ. यानी m into 10 to the power 4 by 2 is equal to 280 160 into 9. 16 is 144. 1440 into 10 to the power 10 into 1.6 ka whole square into 10 to the power minus 20 by now r is equal to 100 by v, hai na, so 100 by v, so like 100 into v plus half m into v square. Now, if I put the value of m, m is for alpha particle, so m कितना हो जाएगा? 4 into 1.6 into 10 to the power minus 27, यानी 4 into 1.6, 4 हो जाएगा 2 हो जाएगा, then 2 into 3.2 basically, 3.2 into 10 to the power 4 into minus 7, so that's like 10 to the power minus 20. ठीक है ना, इज इक्वल. अब इसका देख लो क्या हो रहा है, 10 टू द पावर 8 हो गया, माइनस 30 तो माइनस 30 और 1.6 का होल स्क्वायर तो दैट्स लाइक 2.96, है ना, 2.96 इनटू 144 इनटू 10 टू द पावर माइनस हाउ मच. Minus 30, plus half into m is like 3.1.6, the real limit 0.8. 0.8 into 10 to the power minus 27 into v square. That's what it is. एक काम करते हैं, 10 to the power 30 से मल्टीप्लाई कर देते हैं. अगर 10 to the power 30 से, सर आप एक v भूल गए शायद वहां पे. शायद एक वी बोल दे 10 टू द पावर माइनस 30 वो वाले एक्सप्रेशन में, पहले वाले में. सर नहीं, 144 इनटू 2.96 इनटू 10 पावर माइनस 30 इनटू वी आएगा शायद. अच्छा अच्छा, हां वी तो आएगा, वो तो ऑब्वियस है. वो क्वाड्रेटिक इक्वेशन बना ही रहा हूं मैं, लाइक 10 टू द 30 से अगर मल्टीप्लाई करता हूं या 10 टू द 31 से, तो 10 टू द 31 से करूंगा तो ये 8 हो जाएगा, तो 8 v स्क्वायर. और अगर इसको 10 टू द 31 से मल्टीप्लाई करूंगा तो हो जाएगा प्लस 144 इनटू 29.6 v माइनस 3.2 नहीं आएगा? हां
0.8 की चाहिए बच्चों, टेक दो और 6 मल्टीप्लाई करो 31 आप बोले 8 इनटू 10 को 3 है सर वो ऐसे आएगा ना 1.6 इनटू 4 बाय 2 स्क्वायर वाले टर्म में। हाँ तो 1.6 इनटू माइनस पर सर 4 से मल्टीप्लाई करना भूल गए सर 1.6 इनटू 4 बाय 2 आएगा पॉइंट वहां पे 3.2 आएगा सर ये वाला यस सर वो मास तो वो होगा ना 1.6 इनटू 4 अपॉन 32 इनटू 10 टू 4 है माने इसी 1.6 यानी एक्चुअली हो जाएगा 3.2 आएगा ना ठीक है तो 3.2 10 टू 31 यानी 3.2 यानी बेसिकली 3.2 इनटू 10 टू 4 वैसे 30 से मल्टीप्लाई किया 30 से मल्टीप्लाई करना ठीक रहेगा यानी 3.2 इनटू 10 टू 3 ये हो जाएगा 2.96 और इसका हो जाएगा 3.2 इनटू 10 टू 7 दैट इज इक्वल टू 0 है ना तो ये एक्सप्रेशन आ रहा है क्वाड्रेटिक का अब सॉल्व करना तो लाइक बिग हेडेक है पर चलो कोई नहीं जब इतना किया तो थोड़ा सॉल्व कर लेते हैं तो यानी अब v आ जाएगा तो माइनस v तो माइनस 144 इनटू 2.96 प्लस माइनस अंडर v स्क्वायर यानी इसी का स्क्वायर 144 into 2.96 the square minus 4 into a into c तो यानी plus हो गया a बोलते 3.2 into 3 into c मतलब हो गया 3.2 into 7 यानी into 7 by 2a यानी 2 into 3 That's why we've got the velocity. है ना? अब जो भी calculations है वो तो देखना पड़ेगा। I think ये वाला term तो almost negligible ही है। क्योंकि ये तो आएगा 10 to the power 4 के आसपास तो 8 आएगा और वो 10 to the power 10, 11 के order के आसपास आ रहा है। I think that would be the dominant term, यानी यही mostly आएगा। इसी से मुश्किल टर्म निकलेगा और माइनस वाला लेना नहीं है प्लस वाला लेना है लाइक वी विल गेट द एप्रोक्सीमेट वैल्यू ऑफ वी वंस वी गेट वी तो आर हो जाएगा क्या आई थिंक कुछ 100 बाय वी आया था शायद 100 बाय दैट वुड बी आर अब ये वी का कैलकुलेशन थोड़ा सा करना पड़ेगा बट आई थिंक बहुत ज्यादा कैलकुलेशन नहीं होगा क्योंकि ये वाला टर्म तो ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल ही है ये तो 10 टू द पावर बहुत ही कम आ रहा है 3 के आसपास में ऑर्डर में आ रहा है है ना और 2 करो तो 10 टू द पावर 6 के ऑर्डर में आ रहा है और ये तो ऑलरेडी देखो 10 टू द पावर 10 तो यही है और भी आएगा तो 10 टू द पावर 11 के ऑर्डर में आ रहा है आई थिंक दिस कैन बी एप्रोक्सीमेटली नेगलिजिबल इट लाइक बट ये कि तो एप्रोक्सीमेटली क्या आ रहा ये आएगा सर हां सर 2.96 कैसे आया वहां पे 56 नहीं होगा 2.56 1.6 का स्क्वायर है ना अच्छा चलो उसे अपने आप देख लेना ठीक है व्हाटएवर व्हाट आई एम ट्राइंग टू से इज दैट ये टर्म एक्चुअली कुछ ज्यादा ही छोटा है ना एज यू कैन सी हियर दिस टर्म इज वेरी स्मॉल देन इसका एप्रोक्सीमेशन पता है क्या होगा ये हो जाएगा -144 * 2.96 तो इसको कर ही लेता हूं -144 into 2.56 plus और ये तो अलग है 2 into 3.2 6.4 into 10 to the power 3 और plus ये आ जाएगा तो ये square करके 2 into 3.2 का यानी 3.2 into 10 to the power 5 ये और वो भी अगर देखोगे तो ये भी ऑलमोस्ट नेग्लिजिबली आ रहा है ना ये कितना आएगा 288 300 के आसपास आ रहा है
और ये तो ऑलमोस्ट 10,000 आ रहा है, मतलब सॉरी 6.4 × 10^5, सो लाइक दैट्स बिग नंबर। तो यानी ये भी अगर अप्रोक्सीमेट हम करें, अप्रोक्सीमेट अगर हम करें, वैसे अप्रोक्सीमेट तो नहीं करेंगे क्योंकि फिर टर्म ही खत्म हो जाएगा, तो लाइक वट एवर इट टर्न्स आउट टू बी, है ना, whatever it turns out to be, मतलब approximate value आएगा, मतलब बहुत ज़्यादा 100 से बहुत ज़्यादा value नहीं आएगा, 100 point कुछ 00 something आएगा, है ना, that's what they're seeing out there, so that is the value of V M, ये जो आया है ये है V, and once we get the value of V we can easily get the value of R as well, ठीक है, एक बार check कर लो whatever, through says कि आप calculator भी use कर लो. Well, actually, what I was trying to show was ki, you can do it yourself. Huh? I think it's limited by the calculation. Actually, देखो ये सब क्वेश्चन में ना obviously वो लोग भी ना जब डेटा देंगे ना तो they will also give it in a manner कि वो थोड़ा काटा पीटी हो जाए and all those things. That's what they do generally nowadays. अब मैंने तो ऐसे उठा के कुछ डाल दिया 100 मीटर पर सेकंड ले लो, ऐसे ले लो, वैसे ले लो, तो उसमें कैलकुलेशन ज्यादा हो जाता, as you have seen already. So what they will do is that they will give reasonable values. बट देखो मेन चीज तो वो दो इक्वेशंस, दो कॉन्सेप्ट्स हैं, दैट इज एंगुलर मोमेंटम कंजर्वेशन नंबर वन एंड नंबर टू इज एनर्जी कंजर्वेशन, उसके बेसिस पे क्या होगा, नियरेस्ट डिस्टेंस अप्रोच आराम से आ जाए, ठीक है ना. चलो लेट्स प्रोसीड नाउ, नेक्स्ट इज ए हाइपोथेटिकल एटम, जस्ट लाइक वी डिस्कस्ड अबाउट हाइपोथेटिकल एटम इन केस ऑफ, जस्ट लाइक वी डिस्कस्ड हाइपोथेटिकल एटम इन केस ऑफ solar system. Let's discuss another hypothetical atom. Suppose I say that an atom is there in which electron is moving, in which the potential is given by some constant by r^7. This is the potential given. So an electron is there in an atom in which the potential function is given by r^7. ठीक है, दैट इज द केस. क्वेश्चन नंबर वन, फाइंड आउट द रेडियस. क्वेश्चन नंबर टू, फाइंड आउट द टोटल एनर्जी. ठीक है, मींस एनर्जी है, फाइंड आउट द एनर्जी. क्वेश्चन नंबर थ्री इज द ऑर्बिट स्टेबल, दैट्स द थर्ड क्वेश्चन. ठीक है, थ्री क्वेश्चन ऑन द बोर्ड. Go ahead. Radius, energy, and is the orbit stable? Go ahead. Manan Dangwal has given the answer, and that is 99.94 meter per second. That is VM. ठीक है, तो अगर V हो जाता है 99.94 पर सेकेंड मीटर पर सेकेंड, that's what is calculated. तो पिछले केस में फिर R क्या हो जाएगा, 100/99.94. Aryan has asked the question, वापस रिपीट कर दो. See, I'm saying that there's a hypothetical atom in which the electron is there. I mean, the atom is there, electron is there. और उसका जो potential function है, जिस potential के अंदर electron as an atom exist कर रहा, ठीक है ना? वो दे रखा है V = c/r^7. ये दिया हुआ है question. That is given. तो तुमको बताना है कि ये जो electron है, जो कि इस पोटेंशियल फंक्शन के अंदर एज एन एटम या एज एन एटमिक एंटिटी एग्जिस्ट कर रहा है, तो ऐसे केस में यू टू टेल कि व्हाट विल बी द रेडियस, एनर्जी एंड आल्सो कमेंट ऑन द स्टेबिलिटी ऑफ द एटम, मींस द इलेक्ट्रॉन.
चलो आई थिंक लेट्स स्टार्ट नाउ। देखो ये चैप्टर ना कुछ ज्यादा आसान है, मतलब जो क्वेश्चंस भी आते हैं अगर देखा होगा हिस्टोरिकली तो क्वेश्चंस आसान है, जैसे ये वाले भी। इसमें भी क्या करना है, देखो एक ही क्वेश्चन हम आंख बंद करके लिखते हैं, क्यों, जितने भी एटम में हम लोग का सिलेबस में दे आर गोइंग टू फॉलो बोर्स क्वांटाइजेशन प्रिंसिपल, इसलिए एक ही क्वेश्चन तो आंख बंद करके लिख लो, एंड दैट इज एम वी आर इज इक्वल टू एन एच बाई टू पाई, ये तो लिखना ही लिखता है ना। हाँ, अब इसके आगे क्या करना है, दैट्स अ क्वेश्चन मार्क। तो इसके आगे क्या है, देखो पोटेंशियल फील्ड दिया हुआ c into r to the power minus 7, so like b is equal to c into r to the power minus 7, so therefore e will be equal to minus of dv dr which is equal to minus of है ना 7 c r to the power minus 8, मतलब बेसिकली हो गया ऊपर से माइनस भी है तो एक प्लस ही होगी, देन इज 7 c by r to the power minus 8, या ये हो गया तुम्हारा जो है Aryan has given a conclusion that the atom is not stable, चलो ठीक है अभी देखता हूँ। ये हो गया तुम्हारा पोटेंशियल फंक्शन आ गया, सॉरी फील्ड आ गया है ना, दिस थिंग। सो देयरफॉर फोर्स बैलेंसिंग के लिए क्या करूंगा, 7c into e फील्ड into चार्ज by r to the power by r to the power 8, दैट इज द फोर्स इज इक्वल टू m v स्क्वायर by r, तो इज इक्वल टू m by r into v square, तो v square तो वही लिख देंगे n square h square by 4 pi square m square r square, तो हाँ तो एक m cancel करा देता हूँ और ये इसके साथ अगर करेंगे तो r to the power 5 हो गया, यानी r is equal to fifth root of r is equal to fifth root of twenty eight c
y square m y ये आ रहा तो लाइक पहला क्वेश्चन था फर्स्ट क्वेश्चन था नाउ सेकंड क्वेश्चन टोटल एनर्जी इज इक्वल टू पोटेंशियल प्लस काइनेटिक इज इक्वल टू पोटेंशियल क्या होगा द माइनस सी ई बाय आर टू द पावर सेवन प्लस आर इनटू एम वी स्क्वायर अब देखो एम वी स्क्वायर का इक्वेशन एम वी स्क्वायर का इक्वेशन हो गया एम वी स्क्वायर बाय आर इज इक्वल टू सेवन सी बाय आर टू द पावर एट तो हमें तो हाफ चाहिए और एक कर दो तो यानी हो जाएगा सेवन बाय टू प्लस सेवन सी ई बाय टू नहीं बाय टू नहीं होगा बाय टू ये वाला सेवन सी ई बाय आर टू द पावर सेवन यानी इक्वल टू सेवन बाय टू माइनस वन इज फाइव बाय टू सी ई बाय आर टू द पावर सेवन ठीक है चेक कर लो Of course, we are assuming constant to be a positive constant. I mean, fifth root of 28 pi square. हाँ, ध्रुव का आंसर सही आ रहा है. I think ये आ रहा है 28 pi square m square by n square h square. एक c भी है. C is this constant. ठीक है. और total energy आ गया. Aryan has got a value also 0.8 into 10 to the power 10 ये value तो नहीं आएगा ना वो c के terms में आएगा even radius में भी c के terms में आएगा हाँ बाकी तो calculate कर सकता हूँ m mass of the electron पता है n को तो as it is रखना पड़ेगा n को तो as it is रखना पड़ेगा because we don't know in which shell we are talking about तो ये generalized हो गया expression और ये तो है इसमें r है तो नहीं r के terms में आएगा the point now that we are supposed to discuss about stability क्या होता है ना as long as the total energy As long as the total energy is negative, it is supposed to be stable. So we are assuming it to be a positive constant. So therefore, this is going to be what? This is going to be positive. So because it is positive, so therefore, unstable. ये स्टेबिलिटी डिसाइड करने वाला पैरामीटर होता है सी द वे वी आर लुकिंग एट स्टेबिलिटी इज लाइक दिस दैट एट इनफिनिटी द एनर्जी इज जीरो एट इनफिनिटी द एनर्जी इज जीरो इफ द एनर्जी इज लेट्स से पॉजिटिव है ना सो देयरफॉर अ सिस्टम ऑन इट्स ओन नेचुरली वुड लाइक टू गो टू अ लोअर एनर्जी स्टेट यानी पॉजिटिव से लोअर एनर्जी स्टेट में तो इनफिनिटी यानी इसका टेंडेंसी होगा इनफिनिटी चले जाता है लेकिन अगर टोटल एनर्जी नेगेटिव आता है और इनफिनिटी में पॉजिटिव So the atom will not have a tendency to go to infinity. Why? Because then it has to climb up a hill. So naturally it won't happen. So therefore naturally if you look at it, stable orbit will happen. If total energy is negative, that's the way to look at it. Anirudh says that, Aryan says that C ko maine galti se speed of light liya hai. Achha, koi baat nahi. So like even Anirudh also says that C speed of light laga hoga. That's right. समझ गया चलो maybe I could have given k as a constant. कोई बात नहीं that doesn't matter. Point is that c के ऊपर depend करेगा total energy और c एक positive quantity है और positive constant है और ये total energy positive आ रहा है that means what it is supposed to be an unstable orbit and जहां तक energy बात है तो energy आ चुका है radius की बात है radius भी आ चुका है और unstable तो हो ही गया ठीक है ना चलो so that was another hypothetical atom let's move on now Next question is that, see, normally in an atom, we have a proton and an electron. Suppose we have an atom made of positron and electron. So, this time the hypothetical atom is made of positron and electron. Positron and electron. So, what is the difference? So, पॉजिट्रॉन क्या होता है
पॉजिट्रॉन इज लाइक जीरो विथ प्लस वन, ठीक है, जैसे ई प्लस बोला जाता है. और इलेक्ट्रॉन क्या होता है, ई माइनस होता है विथ जीरो एट माइनस वन. When we say zero is obviously with respect to atomic mass, otherwise कुछ ना कुछ मास तो होता ही है और हमें पता ही है उसका वैल्यू, ठीक है ना. तो जब पॉजिट्रॉन इज बेसिकली अ पॉजिटिव इलेक्ट्रॉन, है ना, सो वी कैन कॉल द पॉजिट्रॉन एज सम काइंड ऑफ अ पॉजिटिव इलेक्ट्रॉन. मींस व्हाट, सेम मास एज इलेक्ट्रॉन, सेम मास एज इलेक्ट्रॉन, बट ऑब्वियसली अपोजिट साइन. सत्य में लास्ट की क्या, यहाँ पे हम लोग ऐसे काम कर सकते थे कि जैसे वो ट्वाइस ऑफ पोटेंशियल एनर्जी और जो काइनेटिक एनर्जी वाला रिलेशन, नहीं वो सब नहीं चलेगा, टोटल वो नहीं चलेगा, ठीक है. वो जो हम लोग का जो फंक्शन होता है ना जिसमें फोर्स इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू स्क्वायर ऑफ डिस्टेंस, उसमें वो अलग बात. अब यहाँ पे इनवर्सली प्रोपोर्शनल था, स्क्वायर ऑफ डिस्टेंस नहीं था, कि आर टू द पावर कुछ सेवन या जो भी था, तो देयरफॉर वो रिलेशनशिप वैलिड. Question is to find out the radius and the energy of the nth shell. और सत्यम वैसे भी रिलेशनशिप तुमने जो लिखा है वो होता भी नहीं है. रिलेशनशिप होता है माइनस और ट्वाइस ऑफ काइनेटिक एनर्जी इज पोटेंशियल, तुमने वो टू को थोड़ा उल्टा लिख दिया. चलो कोई नहीं, वो तो मुझे लग ही रहा था बाय चांस लिखा होगा, फिर भी जस्ट बता दिया. अच्छा तो लाइक व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन अ नॉर्मल एटम एंड दिस एटम, है ना. टू अंडरस्टैंड द डिफरेंस बिटवीन अ नॉर्मल एटम एंड दिस एटम, द फर्स्ट मेजर डिफरेंस इज दैट देयर इज नो न्यूक्लियस हियर, ठीक है. सो नो कंसेप्ट ऑफ न्यूक्लियस, इनफैक्ट इन दिस केस देयर इज अ एम्प्टी सेंटर, इन दिस केस देयर विल बी एम्प्टी सेंटर. नाउ यू मस्ट सी, क्यों सेंटर में एम्प्टी क्यों हो जाएगा, दैट्स बिकॉज देखो इसको समझने के लिए मैं काम करता हूं, मैं एक एनालॉगस सिचुएशन बताता हूं. जैसे कभी अगर पार्क चले जाओ तो मान लो एक छोटा बच्चा है, अब छोटे बच्चे के पीछे दौड़ना वड़ना बड़ा मुश्किल होता है, तो कई बार पेरेंट्स क्या करते हैं, उसके हाथ पकड़ लेते हैं और उसको घूमने देते हैं, चलो भाई घूमो, दौड़ो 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 इस तरीके से, फिर पीछे से ऐसा करके चलो आ जाओ दौड़ो इधर से इधर से इधर से. यानी देखो क्या हो रहा है, पेरेंट सेंटर पे है और बच्चा छोटा है. छोटा बच्चा मीन्स व्हाट, व्हाट आई एम ट्राइंग टू इंडिकेट, मास इज वेरी लेस रिलेटिवली. तो वो पेरेंट यहाँ पे बीच में बैठे और चाइल्ड इज लाइक गोइंग अराउंड इन सर्कल्स, दैट इज अ नॉर्मल एटम. अ हैवी न्यूक्लियस विद अ रिलेटिवली लाइट इलेक्ट्रॉन रिवॉल्विंग अराउंड, सो दैट्स अ नॉर्मल एटम. और ये भी जो मैंने डिस्क्रिप्शन दी ये उसी के जैसे है. नाउ लेट्स मूव ऑन टू अनदर सिचुएशन. इन द सेम पार्क यू विल आल्सो सी स्मॉल स्मॉल किड्स, आई मीन फिफ्थ सिक्स तक ही करते हैं जनरली ये सब गेम, उसके बाद तो गेम के चॉइसेस बदल जाते हैं. प्लेइंग दैट वो वाला गेम जो ऐसे करके नहीं पकड़ते,
ऐसे पकड़ के फिर वो एक दूसरे के घूमते हैं नॉल, उसमें देखा होगा कि सेंटर पे कोई नहीं होता, वो दो बंदे होते हैं या दो लड़कियां, जनरली ज्यादातर गर्ल्स ही प्ले करते हैं ज्यादातर, जनरल आइडिया। तो देखना वहां पे क्या होता है, दोनों जने ऐसे घूमते हैं, यानी दोनों ही जने सर्कल में, ये देखो ऐसे टाइप का मूवमेंट हो रहा है, अगर दोनों ही सर्कल में मूव कर रहे हैं तो दैट मीन सेंटर पे कुछ नहीं है। Now, why is the difference happening? The difference is happening because the center of mass has to be fixed. क्योंकि बाहर से कोई फोर्स तो आ नहीं रहा, एक्सटर्नल फोर्स तो इस केस में है नहीं एटम के ऊपर, तो the center has to be fixed. Sorry, center of mass has to be fixed. तो अगर बहुत ही हैवी पार्टिकल होता है और एक वेरी लाइट पार्टिकल होता है तो समझ लो कि सेंटर ऑफ मास हैवी पार्टिकल के अंदर ही है, जिसके हैवी पार्टिकल सेंटर पे ऑलमोस्ट एट रेस्ट होता है और इलेक्ट्रॉन ऐसे घूम रहे हैं, दैट्स द नॉर्मल एटम। बट यहाँ पे दोनों सेम मास है, तो देयरफॉर इस बार का जो डायग्राम होगा वो ये हो जाएगा कि दिस विल बी द रेडियस ऑफ द एयर इटसेल्फ, दिस इज द इलेक्ट्रॉन एंड दिस इज द पॉजिटिव, देख लो है ना, तो दैट मींस इन द सेम, सो लाइक दिस एम्प्टी न्यूक्लियस एट द सेंटर देयर इज नथिंग, so this is that empty center jo main keh raha empty center, to pehli baat to mvr zone nh by 2 pi wo to likh hi do, wo to blindly we can now write I mean mvr is equal to nh by 2 pi, ye to equation 1 aa gaya। chalo dusra m v square by r is equal to कि इनके बीच का अट्रैक्शन, अब इनके बीच में अट्रैक्शन तो वो ई स्क्वायर वाला ही होगा, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन डिस्टेंस क्या लेंगे 2r हो जाएगा, यानी 2r का होल स्क्वायर, दैट इज द डिफरेंस, यहां डिफरेंस हो जाता है, ठीक है ना, तो यानी इज इक्वल टू के स्क्वायर बाय फोर आर स्क्वायर, एक r कैंसिल हो जाएगा तो 4 हो जाएगा, that means mv square is equal to k square by 4r, उससे क्या हो रहा है हाफ एम बी स्क्वायर भी आ रहा है इज इक्वल टू के स्क्वायर बाय 8r, ठीक है। चलो तो एक ये हो गया पहला, उससे क्या होना एनर्जी निकालने में हेल्प होगा, बाकी तो इसके साथ पुट कर दूंगा तो r आ जाएगा, यानी एम बी स्क्वायर बाय r इज इक्वल टू के स्क्वायर बाय 4 इंटू m a square by square m square r square चल फिर ना ये बात तो मैं वैसे ही कैंसिल करना चाहिए इस तरह कैंसिल करना चाहिए m square is equal to a square by 4 into NH by 2 pi NH by 2 pi
बाकी एनर्जी में ही आ जाएगा, लाइक टोटल एनर्जी क्या आएगा, तो टोटल एनर्जी इज इक्वल टू माइनस के स्क्वायर बाय टू आर प्लस हाफ एम स्क्वायर विच इज के स्क्वायर बाय एट आर प्लस के स्क्वायर बाय एट आर, तो माइनस हाफ प्लस फोर बाय माइनस फोर बाय टू माइनस नेगेटिव आ रहा है यानी स्टेबल आ रहा है, ठीक है चलो चेक कर लो। नाउ देयर इज अनदर क्वेश्चन दैट इज रोहन ने लास्ट की एंड दैट्स राइट लैंग्वेज एंड दैट इज क्या ये फिर बाइनरी बाइनरी स्टार जैसे हो गया, बिल्कुल सही बात बोला है, बाइनरी स्टार में भी यही होता है एंड दैट इज व्हाट दे मूव इन द डिफरेंट ऑर्बिट्स विद द सेंटर इज एम वेयर द सेंटर इज एम्प्टी। जैसे सोलर सिस्टम में क्या हो रहा है, सन इज टू प्रीडोमिनेंट बिकॉज सन इज लाइक थाउजेंड्स एंड मिलियंस ऑफ टाइम्स इन यू नो कंपेयर टू इन मास आई मीन कंपेयर टू द अदर स्मॉलर प्लैनेट्स मच स्मॉलर प्लैनेट्स, तो सन ही सेंटर पे रहता है ना, तो सन ऑक्यूपाइज द सेंटर एंड अराउंड इट द एंटायर सोलर सिस्टम इज रिवॉल्व। बट अगर बाइनरी सिस्टम देखता हूं जैसे स्टार वाला, उसमें क्या होता है लगभग इक्वल मास होता है या ऑलमोस्ट इक्वल मास होता है या इवन अगर थोड़ा सा फैक्टर भी रहेगा तो भी सेंटर ऑफ मास यानी सेंटर ऑफ द मोशन आई मीन ऑफ ईच विल बी व्हाट एम्प्टी, और इस केस में भी एम्प्टी होगा। मनन दास की मतलब इसमें डाइपोल एग्जिस्ट करता है, यह डाइपोल डज एग्जिस्ट नो डाउट अबाउट दैट, but the point is that we are not talking about the dipole part, we are talking about the atom part, so like quantization and all, इसलिए हमने उस तरीके से किया। तो radius भी आ चुका है और total energy आ गया minus of 3 by 8 e square by r, बाकी वो shell के ऊपर है कि भाई n का value क्या लिया जाएगा, accordingly r का value put करके you will get different you know energies, ठीक है ना। अच्छा इस question को थोड़ा सा modify करता हूँ मैं, suppose मैं कहता हूँ कि ठीक है दूसरे एक आइटम है जिसमें सपोज मैं कह देता हूं कि एक का है m प्लस c या माइनस c, ये एक पार्टिकल है और दूसरा है 2m और प्लस c या इसको 3m कर लो and plus c. Now look at the suppose first your second shell, find out the radius of second permissible shell, where ye minus इसको भी 2e कर दो, चलो इसको भी 2e कर दो, तो वो कैलकुलेशन ही तो होगा और क्या होगा, है ना। तो 3m 2e एंड m और माइनस e आई टू फाइंड आउट द रेडियस ऑफ द सेकंड परमिसिबल शेल, ठीक है गो अहेड।
ध्रुव आस्क्ड अ पर्टिनेंट क्वेश्चन एंड दैट इज रेडियस किसका निकालेंगे. रेडियस सब अलग अलग होगा, बिल्कुल बात सही है. तो यू कैन फाइंड आउट आइदर, डजंट मैटर. द रीजन बीइंग दैट अगर एक का मान लूंगे तो दूसरे का ऑटोमेटिकली मान, क्योंकि वो सेंटर मास को फिक्स रखना पड़ेगा. तो देखो अगर मान लो 2m का रेडियस बताते हो तो मैं m का रेडियस निकाल दूंगा, सॉरी अगर 3m का रेडियस बताते हो तो मैं m का रेडियस निकाल दूंगा. यू कैन फाइंड आउट एनी वन ऑफ देम. बट यहाँ पे याद रखना मैंने एक वर्ड यूज किया परमिसिबल, तो वो भी ध्यान रखना पड़ेगा. तो डिफरेंस क्या आ गया इस बार? इस बार 3m इस रेडियस पे अगर मूव करता है तो m वाला इधर वाले रेडियस पे मूव करता है. तो देयरफॉर एट एनी मोमेंट ऑफ टाइम अगर मैं देखता हूं तो अगर यहां पे मान लो 3m होगा तो ये m मास होगा और ये कॉमन सेंटर मास, ये होगा सेंटर मास. वो अलग बात है कि सेंटर मास इज m. तो अगर रेडियस आर होगा तो ऑब्वियसली हो जाएगा 3R. ठीक है, ये चीज. तो इसका तो प्लस 2E और इसका माइनस E. तो पहले तो एमवीआर जो एन एस बाई 2π, अगर मैं इसका लेता हूं या इसका भी ले लेता हूं तो यानी एम वी R is equal to nx by 2π. ठीक है, ये वाला. तो ऑटोमेटिक इसका R होगा तो उसका 3R होगा. तो दैट वी कैन कैलकुलेट आवरसेल्स, उसके लिए अलग से कुछ नहीं करना. और इसके मतलब ये कि V आज आ गया इक्वल टू 6, यानी V आ जाएगा इक्वल टू nx by 6πmr. 6π. ठीक है, और यानी सेकेंड परमिशन सेल मतलब एन के जगह 2 पुट कर, दूसरा हो जाएगा एम बी स्क्वायर एन स्क्वायर एच स्क्वायर बाय 36 पाई स्क्वायर एम स्क्वायर आर स्क्वायर पाई आर, यानी 3m बी स्क्वायर पाई आर इज इक्वल टू के 2e स्क्वायर बाय r स्क्वायर, नहीं 4r का स्क्वायर यानी 16r. ठीक है, एक तो 4 एक 2 तो यहीं से कैंसिल हो रहा है, ये 8 हो गया, 3 से ये हो जाएगा 12 और 4 से 2, 4 से 3, तो r स्क्वायर तो वैसे कैंसिल हो गया, तो यानी r आ गया. R आ गया कितना, 2n स्क्वायर, एक n कैंसिल कर दो तो 2 बाई 3 आ गया. R इज इक्वल टू 2 बाई 3 बाकी इस स्क्वायर बाई पाई स्क्वायर m a स्क्वायर 2 अपॉन 3 आ. ठीक है ना, ये हो गया स्मॉल आर और उसका हो जाएगा फिर 3R.
अब सेकंड परमिशनल सेल के लिए क्या करेंगे ना, एन के जगह टू पुट करेंगे फॉर सेकंड गेट डाउन, ये बेसिकली रेडियस आ गया है ना, रेडियस इसका है तो उसका उसके पर वो डिपेंड करता है किसका पूछा जा रहा है, तो अगर इसका पूछा जाए तो लाइक स्मॉलर आ गया ये वाला आंसर, और अगर उसका पूछा जाएगा तो थ्री टाइम्स को लाइक थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे तो टू इंटू एन स्क्वायर एच स्क्वायर बाई फाइव स्क्वायर एम के स्क्वायर एंड देन एन के जगह पुट करेंगे टू तो लाइक फोर और आ जाए, ठीक है ना। सो दैट वाज अबाउट द परमिसेबल शेल एज फार एज दिस एटम इज कंसर्न। अब इसमें क्या हुआ कि क्योंकि एटम में मासेस अनइक्वल थे तो लाइक दे आर मूविंग एट डिफरेंट रेडियस, तो लाइक ऐसे टाइप का कुछ इस तरीके से, एक बड़ा रेडियस एक छोटा रेडियस, ऐसे देख रहे हो एक हाथ में मैंने छोटा रेडियस बना एक हाथ में बड़ा रेडियस, बट दे विल ऑलवेज बी डायमेट्रिकली ऑपोजिट, यानी जब जब ये मास यहाँ पे आ जाएंगे तो वो दूसरा इलेक्ट्रॉन वाला मास यहाँ आ जाएंगे, जब ये मास यहाँ पे आ जाएंगे तो वो दूसरा वाला मास यहाँ पे आ जाएंगे, जब ये यहाँ पे आएंगे तो यानी यहाँ, और जब ये यहाँ पे आएंगे तो यहाँ पे हो जाएगा, जब यहाँ पे आ गए तो, सो दैट्स हाउ द टू आर मूविंग इन अ मैनर सो दैट द सेंटर ऑफ मास ऑफ द एटम रिमेंस, ठीक है ना। ऐसे ऐसे ही ना और भी हाइपोथेटिकल एटम्स पॉसिबल है, तो लाइक वी विल, और ये सारे क्वेश्चन में एक ही थीम होता है, एक लाइन तो हो गया एमवीआर रिजल्ट एनएच बाय 2 पाई और दूसरा फोर्स बैलेंस, तो फोर्स बैलेंसिंग में इस केस में खासियत क्या था, अगर ये आर है तो ये 3R है, इसलिए तो मैंने 4R का होल स्क्वायर लिखा यानी 16R स्क्वायर, दैट इज द ओनली चेंज, बाकी तो थीमेटिकली और कोई चेंज नहीं है। आई थिंक दीज आर इजी क्वेश्चंस टू डू, or once you find out the radius in terms of other quantities or known quantities, you can also go into the kinetic energy part. ठीक है ना? So I think that's it. What we have in store for you as far as today is concerned. तो अब atom के ऊपर जो बचता है discussion, वो है mainly on electronic transitions. अभी हम लोगों ने various models of atoms पढ़ा, ठीक है ना? एक आध magnetic field का भी कर लेंगे, चलो कल कर लेंगे. और इसके बाद जो mainly बचता है वो है electronic transitions. लाइक होपफुली कल जो है लगभग चैप्टर खत्म हो जाएगा, इट्स अ स्मॉल चैप्टर, दीज आर ऑल रिलेटिवली स्मॉल चैप्टर्स, तो दे विल फिनिश अप क्विकली, आई मीन तो इन दैट केस मे बी परसों हम लोग स्टार्ट कर सकते हैं न्यूक्लियस, मे बी दैट ऑल डिपेंड्स ऑन हाउ मच प्रोग्रेस वी मेक टुमारो, ठीक है ना। चलो सो दैट्स इट फॉर टुडे, आवर मेन टॉपिक ऑफ डिस्कशन टुडे वाज हाइपोथेटिकल एटम्स एंड आई थिंक वी हैव डन इनफ, सो दैट इन केस ऑफ अ पोटेंशियल क्वेश्चन ऑफ सम अदर काइंड दैट कंपेयर टू व्हाट वी हैव डन, you now have a fundamental understanding of it and you can approach any question like that, theek hai chalo aaj ke liye itna hi karenge, Manan is asking about practicals, give some time abhi kuch decide hua nahi hai, like it's a common team activity, so let's see if something turns out definitely I will inform, theek hai na, chalo aaj ke liye itna hi, thank you sir, good day, thank you and have a good day, okay thank you Manan, have a good day, thank you sir, सिलेबस भी इन फैक्ट डिस्कस नहीं हुआ मैं कल तक बताता हूँ, वो अभी नेक्स्ट वीक है तो एक टाइम है चलो ओके बेटे, थैंक यू, हैव अ गुड डे।